क्या होगा किसी साबुन को हम माइक्रोवेव में रख दें, तो उस साबुन का क्या हाल होगा, आइए देखते हैं। तो यहाँ पर हमने एक डव साबुन ले लिया है, चलिए इसे माइक्रोवेव में रखते हैं। एंड यहाँ पर हमें 2 मिनट वेट करना पड़ेगा। तब तक आप वीडियो को लाइक कर दो, लगे हाँ तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो। अगर आप भी लाइक एंड सब्सक्राइब करते हो तो आपको भी इस रास्ते में पड़ा हुआ फोन मिल सकता है, जिससे आप मेरा चैनल AI Fact 91 को सब्सक्राइब कर लेना। 2,000 years later. एंड यहाँ पर 2 मिनट कंप्लीट हो चुका है। एंड अब आ रही है माइक्रोवेव को खोलने की। एंड ये क्या है, यहाँ पर हमारा डव साबुन तो क्रीम बन चुका है। एंड हाँ, लाइक एंड सब्सक्राइब करके जाना, शायद आपको भी मिल जाए।